तो हेलो गाइस, फाइनली ट्रेन आ चुका है। देख लो, आपको ट्रेन दिखा रहे हैं हम लोग। ठीक है, देखिए यहाँ पे ट्रेन आ रहा है, देखिए। हाँ गाइस, ट्रेन आ चुका है। देख लो आप लोग देखो, ट्रेन गया है यहाँ से। और ट्रेन ही देखने के लिए हम लोग यहाँ पे आए थे, तुलसिया रेलवे स्टेशन, क्योंकि बहुत दिनों से नहीं देखे थे हम ट्रेन। भाई आपका क्या कहना है? कितने दिन से ट्रेन नहीं देखी हो? बचपन से नहीं देखा, आज तुलसिया में देख लिया ना भाई आप लोग। हेलो भाई, आप लोग रोज देखते हो ना? तो हम देखने के लिए तुलसिया रेलवे स्टेशन आ गए। और आप लोग को भी देखना है ट्रेन, तो तुलसिया रेलवे स्टेशन आइए। शाम को 5 बजे यहाँ के पर डे ट्रेन जाते हैं, शाम को 5 बजे।